मौसम बदलते ही सर्दी खांसी शुरू हो जाती है। सुबह ठंड, दोपहर गर्मी और शाम तक तबीयत डाउन। स्वागत है आपका वेलनेस विद कृष्णा में। आज मैं बताती हूँ सिर्फ 2 चीजों का सिंपल और इफेक्टिव देसी नुस्खा। एक छोटा सा पैन लीजिए, इसमें डालें 1 चम्मच देसी घी। हल्का गर्म होने पर इसमें थोड़ा सा काला नमक मिलाकर इसे हल्का सा पका लें। इसे रात को सोने से पहले सीने पर मालिश करना है। इसे बड़े और बच्चे भी यूज कर सकते हैं। इस देसी उपाय से सर्दी खांसी में जल्दी राहत मिल सकता है। वीडियो पसंद है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।